हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों देखिए, आज हमारे पास आया है डिस्प्ले वाला एयरपोर्ट प्रो। तो देखिए इसको आज ठीक करेंगे दोस्तों। इसमें दिक्कत क्या आ चुकी है, एक तो ये सही तरह से चार्जिंग नहीं हो रहा है। देखिए आपको दिख रहा होगा, सही तरह चार्जिंग भी नहीं हो रहा। मैंने काफ़ी देर लगाया लेकिन अभी इसमें 35 ही अटकी हुई है, काफ़ी स्लो चार्जिंग हो रही है। और दोस्तों जो एकदम डाउन भी हो जाता है। और दूसरा इसमें क्या ख़राबी है, जो इसके एयरबड्स हैं वो भी ख़राब हो चुके हैं। उनमें क्या दिक्कत है, वो कभी चल पाते हैं दोस्तों और कभी कनेक्ट हो जाते हैं और कभी साउंड ही नहीं आती दोस्तों। साउंड कनेक्ट होने के बाद आवाज़ भी नहीं आती गाने वगैरह की, वैसे दिखाता है कनेक्ट हो चुके हैं। तो आज देखेंगे इनको चेक करके, यार आपको बताएंगे कैसे इनको ठीक कर सकते हैं और क्या प्रॉब्लम होगी इसके अंदर। जब करेंगे ठीक तो धीरे धीरे हमें पता लगता रहेगा कि क्या ख़राबी है। तो आप वीडियो कंप्लीट देखना, तभी आपको पता लगने वाला है इस चीज़ को हम कैसे ठीक करेंगे दोस्तों। नहीं तो आपको पता नहीं लगेगा। अगर आप आधी वीडियो देखोगे तो फिर कैसे पता लगेगा ये ठीक कैसे हुए हैं। तो इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप प्लीज़ वीडियो कंप्लीट देखें, तभी आपको पता लगने वाला है कैसे ठीक होगा दोस्तों। सबसे पहले हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले हम एक बार ना इसको अंदर से साफ़ करेंगे। माचिस की तिल्ली से लेके जो उसका मसाला होता है उससे से अंदर ना रगड़ रगड़ के इसको साफ़ करेंगे, ताकि ये साफ़ हो जाए। अगर चार्जिंग वगैरह की थोड़ी बहुत इशू होगा कि चार्जिंग कभी कनेक्ट होता है कभी नहीं होता, तो वो भी प्रॉब्लम निकल जाएगी। तो इसको देखिए, सारे जो पिन है इसके 4 पिन होती है अंदर, एक साइड दो दोनों को, और दोनों साइड को अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हमें एयरबड्स लेने हैं जो कानों में लगाते हैं दोस्तों। तो इनके नीचे आपको पत्ती दिख रही होगी सिल्वर कलर की, तो इनको भी अच्छी तरह रगड़ लेंगे दोस्तों। और फिर इसको थोड़ी देर चार्जिंग लगा के देखेंगे। अगर फिर भी सही तरह चार्ज होते हैं, अगर कनेक्ट होते हैं, अगर चलते हैं तो ठीक है दोस्तों। अगर नहीं चलेंगे तो इसको दोबारा हम फिर खोल लेंगे दोस्तों। थोड़ी देर के लिए चार्जिंग भी लगा लेंगे ताकि ये जल्दी चार्ज हो। तो देखिए दोस्तों, हमने इसको चार्ज वगैरह लगा लेते हैं और चेक भी कर लिया हमने दोस्तों, लेकिन ये अभी भी कोई काम नहीं कर रहे, कनेक्ट हो रहे हैं, खाली साउंड नहीं आ रही है। तो इसको हम फटाफट खोल लेते हैं और खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या दिक्कत होगी। खोलना बिल्कुल आसान है दोस्तों। पेचकस लेंगे, पेचकस इसके ऊपर हल्का हल्का हिट करें मारेंगे, जिससे कि चोट मारने से ये खुल जाएगा। और देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल ले लिया है। और इसकी ये बैटरी है, जो बैटरी ख़राब हो चुकी है, देखिए आपको दिख रहा होगा ये फुली हुई है। तो आपको दिखाता हूँ थोड़ा नज़दीक से। इसको दबाने से क्या होगा, या जो ये अगर दबती है तो अगर हार्ड होगी तो ख़राब नहीं है, अगर ये दबती है फूल गई है तो ये ख़राब हो चुकी है दोस्तों। तो क्या करेंगे, दूसरे वाले को भी चेक कर लेंगे, इसमें भी शायद यही दिक्कत हो सकती है। तो इसको भी एक बार खोल के चेक करते हैं। देखिए खोल लिया हमने इसको भी, और इसकी बैटरी देखते हैं दोस्तों। ये भी देखिए फुली हुई है बैटरी, ये भी फूल चुकी है। तो एक बार क्या करेंगे, बैटरी को फटाफट चेंज करके देखेंगे, बैटरी चेंज करके चलते हैं नहीं चलते हैं दोस्तों। तो करते हैं एक बार बैटरी को चेंज दोस्तों, और इसको भी फिर बाद में चेक करेंगे। देखिए इसमें अभी 38 दिखा रहा था और अब 31 दिखा रहा है, 31 दिखा रहा है दोस्तों, जबकि बढ़नी चाहिए थी और कम हो गई है। तो अब पहले केस को बाद में ठीक करेंगे, पहले इसमें एक बार बैटरी चेंज कर लेती है दोस्तों। देखिए हमने इसकी बैटरी चेंज कर ली, और बैटरी चेंज करने के बाद ये बिल्कुल सही तरह काम कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये बैटरी हैं जो हमने इसकी चेंज की है और बिल्कुल ये सही तरह काम कर रहा है अब। तो जो ये ख़राब हो चुकी है, तो अब इसको केस को देखते हैं, केस में क्या दिक्कत हो चुकी है दोस्तों। केस ये क्यों नहीं चार्ज हो रहा है और क्यों इसमें क्या दिक्कत हो सकती है। तो इसको फटाफट एक बार निकाल के देख लेते हैं, निकालने के बाद पता लग जाएगा हमें दोस्तों। तो इसको भी खोलना आसान है। सबसे पहले इसकी डिस्प्ले पे दिया गया है दोस्तों, ये डिस्प्ले इसके ऊपर खाली ये लगा रखा है। देखिए इसको हमने बाहर ऐसे कैसे निकाल लिया है, अब निकाल लिया। देखिए इसमें कुछ पॉइंट वगैरह बने जिसकी वजह से नंबरिंग वगैरह चेक होती है, और इसमें अंदर लाइट बना रखी है, जिससे कि वोल्टेज जब ज़्यादा होती है तो पॉइंट के हिसाब से वो बढ़ती रहती है। तो इसको अंदर से खोलेंगे। देखिए यहाँ से इसके अंदर कोई भी ओपनर डाल लेंगे, ओपनर डाल के इसके अंदर इसको उठाएंगे। थोड़े बहुत हल्के फुल्के निशान जरूर पड़ेंगे दोस्तों, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर खोलना सेफली है दोस्तों, क्योंकि ये हम ओपनर से खोलते हैं, कई बार क्या होता है ये निकल के हाथ पे भी लग सकता है। तो देखिए सिंपल हमने इसको खोल लिया, यहाँ पे खोल के भी इसको चेक कर लेते हैं इसमें क्या दिक्कत है। और ये देखिए इसके ऊपर ऐसे लगाएंगे तो ये नंबर वगैरह सही दिखाता है दोस्तों। वैसे इसके नीचे लाइट है, लाइटों के हिसाब से पता नहीं क्या जुगाड़ बना रखा है, फिर जो भी है बाकी ठीक ही बना रखा है जो भी जुगाड़ है दोस्तों। तो इसके ढक्कन को भी हमने अलग कर लिया। देखिए ढक्कन सिंपल अलग हो चुका है। तो इसकी बैटरी भी हमें फुली हुई लग रही है, जैसे कि फूल जाती है बैटरी वैसे ही हो रही है। तो इसको चेक कर लेते हैं फुली है नहीं फुली है दोस्तों। देखिए दबा रहे हैं तो इसको दब रहा है, बैटरी भी ख़राब हो चुकी है, तो इसको भी चेंज करना पड़ेगा। तो इसको भी देख लेते हैं, बट चेंज करके जो चार्जिंग की इसमें केस में प्रॉब्लम आ रही है, चार्जिंग प्रॉब्लम ठीक होती है नहीं होती है। तो इसके ऊपर एक टेप लगा रखी है, टेप को यहाँ से उतार लेंगे फटाफट। टेप को उतार के देखते हैं अंदर, बैटरी को चेंज करके एक बैटरी की निकाल के आपको दिखाते हैं। बैटरी भी ये ख़राब है, तो इसको भी चेंज करके देख लेंगे। अगर ये चेंज करके भी सही चलेगा तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो मतलब इसकी बैटरी ही ख़राब है, जिसके कारण कि सही तरह काम नहीं कर रहा है, ना चार्ज हो रहा है सही तरह और ना कनेक्ट हो रहा है। देखिए ये भी दब रही है, तो ये भी ख़राब हो चुका है बैटरी। तो इसको भी चेंज करके देख लेंगे। अगर ये चेंज करके बिल्कुल सही चलेगा दोस्तों। तो इस एयरपोर्ट्स प्रो में क्या दिक्कत आई थी दोस्तों, जिसकी वजह से कनेक्ट होता था लेकिन साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी, गाने नहीं चल रहे थे, तो जिसके कारण कि ये बैटरी ख़राब हो चुकी है। बैटरी ख़राब होने के कारण ही काम नहीं कर रहा है। तो देखिए हमने नई बैटरी लगाई है, नई बैटरी लगाने के बाद ये एयरबड्स भी चल चुके हैं देखिए दोस्तों। और इनको फिट करना बिल्कुल आसान है। और जो केस है, केस में भी हमने बैटरी चेंज करके देखी है, तो बिल्कुल 100 दिखा रहा है यहाँ पे, पूरे की 100 वोल्टेज दिखा रहा है इसके अंदर। तो इसको बंद कर लेंगे, तो इनको सारे को बंद करके फिट कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों बताना आपको वीडियो कैसी लगी है। देखिए
तो इसको भी यहाँ पे इसके के अंदर फिट कर लेंगे। जैसे इसको खोला था वैसे स्टेप बाय स्टेप फिट करते रहेंगे दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों जिसने अभी तक नहीं किया, और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे दोस्तों, और आपको भी थोड़ी बहुत नॉलेज हो सके देख के वीडियो दोस्तों। तो आगे शेयर भी करें, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी नॉलेज हो सके इन चीज़ों की। तो मिलते हैं कल को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू दोस्तों। तो आपको इसमें पता लग चुका है कि इसको हमें कैसे ठीक करना है दोस्तों। अगर खराबी है, प्रॉब्लम आए तो बैटरी को ठीक कर सकते हैं, और बैटरी को चेंज करके हम इसमें को बिल्कुल चला सकते हैं। तो ये देखिए कैप बनी हुई है, आप चेक कर सकते हैं जैसे भी इसको हमने किया था ठीक दोस्तों। तो अब इसको ऐसे ही फिट कर लेंगे जैसे हमने इसको खोला था, स्टेप बाय स्टेप। मिलते हैं कल को नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, धन्यवाद।